हेलो एवरीवन, मैं आनंद अरोड़ा AFJ कंप्यूटर क्लासेस से। आज हम आर्या कॉलेज कुकस में आ चुके हैं, जहां पे हाई कोर्ट LDC का एफिशिएंसी का पेपर होने जा रहा है। अभी जो पेपर फ्री हुआ है 27 तारीख को, जो सेकंड शिफ्ट है, उनके अंदर एफिशिएंसी में क्या क्वेश्चंस आए, हाई कोर्ट में कौन से क्वेश्चंस आए और कौन कौन से क्वेश्चंस में क्या दिक्कतें आ सकती हैं आप लोगों को अगले शिफ्टों में, जिनको आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो जानते हैं हम प्रियंका मैम से, तो ये क्या कहना चाहते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चंस आए थे। सर पेज का कलर ऑरेंज करना है और कुछ एक पैराग्राफ था, उसमें इंग्लिश के कुछ वर्ड्स थे, उन्हें टॉगल केस करना था और एक पैराग्राफ को जस्टिफाई करना था। एक पैराग्राफ में ये आया था कि उसे लाइन स्पेसिंग करनी थी सर, उसके अंदर फूटर के अंदर सर ऑटो पेज नंबर 4 से डालना था और फर्स्ट पैराग्राफ में न्यायालय शब्द था जिसे बोल्ड करना था और तृतीय पैराग्राफ के प्रथम और तृतीय कॉलम को सर इटैलिक करना था। वाटरमार्क में जोधपुर लिखना था, फॉन्ट साइज 54 और ऑरेंज कलर करना था। ध्यान रखिएगा, इस पेपर की पूरी PDF फॉर्मेट, जैसे अभी तक मैं आप लोगों को पेपर का फॉर्मेट टेलीग्राम में अवेलेबल करा रहा हूँ, तो अगले क्वेश्चंस जो हैं वो भी मैं इसी तरीके से टेलीग्राम ग्रुप में आप लोगों को अवेलेबल करवा दूंगा। सर जैसे वाटरमार्क लगा रहे थे ना, तो सर अगर थोड़ा भी देर हो रहा था तो सर वो हट रहा था, तो वो जल्दी करने की कोशिश। आप वाटरमार्क वाले क्वेश्चन में मैम ने ये कहा है कि आप फटाफट करने की कोशिश कीजिएगा। मान लीजिए आप वाटरमार्क वाले क्वेश्चन करने में टाइम लगा रहे हैं, तो उसकी जो विंडो है वो ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाती है, तो आप उसमें टाइम ना लगाएं, तुरंत फटाफट आपको जो भी क्वेश्चन के अंदर जो जो पॉइंट्स बोले गए हैं उसको फटाफट कवर करके ओके बटन पे क्लिक कीजिए, तो दिक्कत आप लोगों को नहीं आएगी। हाँ मैम, इसके अलावा और कोई इशू क्या आया? सर फाइंड वाले में आया था, जैसे मैंने फाइंड वाला न्यायालय वाला फाइंड से किया ना, तो सर वो फाइंड वाला विंडो बंद ही नहीं हुआ मेरे। अच्छा, फिर मैंने बुलाया तो उन्होंने बंद किया, फिर मेरा स्टार्ट हुआ आगे से। जी जी। तो सर अगर कोशिश हो तो फाइंड वाला या तो रिप्लेस से करें, हाँ। या फिर फाइंड में अपने अकॉर्डिंग कर लें। फाइंड में प्रॉब्लम आई सर मुझे। ठीक है, तो फाइंड एंड रिप्लेस वाले क्वेश्चन का भी रिप्लाई मैंने आपको यूट्यूब पे दे रखा है, उस क्वेश्चन को वापस देख लीजिएगा ताकि आप लोगों को दिक्कत वहाँ पे नहीं आए। और अब मैं ये पूछना चाहूँगा कि जब आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट हुआ, तो टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट होने के बाद एक कंफर्मेशन विंडो आई थी जिसमें आपको कुछ पुट करवाने के लिए कहा हो? सर उसमें वो डालना था, मतलब अपना पासवर्ड डालना था जो अपनी DOB थी। आपका पासवर्ड डालना होगा कंफर्मेशन करने के लिए। कंफर्मेशन स्क्रीन इसलिए आती है, पहले की भर्तियों में क्या होता था कि मैटर कंप्लीट हो गया, लेकिन सर्वर के अंदर इश्यूज होने के कारण उसमें वो मैटर हमें दिखाई नहीं देता था, यानी सर्वर में जाकर जो हमारे द्वारा मैटर टाइप किया हुआ है वो वहाँ पे सेव नहीं हो पाता था। तो कंफर्मेशन इसलिए होती है कि हमारे द्वारा टाइप किया गया मैटर वास्तव में सेव हो रहा है कि नहीं हो रहा, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और कंफर्मेशन करने के लिए हमें अपनी DOB एज ए पासवर्ड के रूप में यूज करनी होगी। तो सर वो वैसे डालनी जैसे 0309, मतलब जो भी हो आगे 0 लगा के, अगर 1 डिजिट में तो 030319 जी। तो फॉर्मेट आपको ध्यान रखना होगा कि आपको पहले आपको मंथ या डे यूज किया था सर, जैसे मतलब रहती है वो। तो ध्यान रखिएगा, जो भी आपको आपके एडमिट कार्ड में डेट ऑफ बर्थ आपकी दे रखी होगी उसी फॉर्मेट में आपको लिखना होगा। तो इसके अलावा टाइप एफिशिएंसी का पेपर जैसे हो गया ना, तो टाइम क्लोज हो गया, वो बंद हो गया, लेकिन बाद में रिमेनिंग टाइम दिखा रहा था जिसे हम यूज़ नहीं कर पा रहे थे, तो मेरा वो 59 सेकंड का बचा था। ठीक है, तो रिमेनिंग टाइम में जब आपका वो था, क्या वो आपको दिखा रहा था कि कैसा दिखाई दे रहा है? रिमेनिंग टाइम बता रहा था और कुछ नहीं, आप कुछ भी नहीं कर सकते उसमें। ठीक है, वो बंद हो चुकी थी विंडो, लेकिन रिमेनिंग। और टाइपिंग का मैटर इंग्लिश में इजी आया कि हिंदी में इजी आया? हिंदी में इजी था, हिंदी में कोर्ट के ऊपर ही था और इजी था। इंग्लिश के थोड़े मैंने हिंदी का मैटर लीगल टाइप का आया था। मैटर किस टाइप का था, यानी उसमें शब्द किस प्रकार के यूज? सर जैसे ये कोर्ट से रिलेटेड शब्द थे, न्याय करके थे और इजी था सर। छोटे छोटे शब्द थे, बहुत बड़े शब्द नहीं थे, 2-4 शब्दों को छोड़। कल हिंदी का मैटर हार्ड आया था और इंग्लिश का इजी आया था, लेकिन आज हिंदी का मैटर इजी आया और इंग्लिश का थोड़ा सा टफ आया। पहली शिफ्ट में भी और सेकंड शिफ्ट में भी ऐसा ही सुनने को मिल रहा है, तो कुछ ऐसा ही है। वर्ड्स थोड़े बड़े थे। ठीक है, और इंग्लिश का मैटर किस टॉपिक पे आधारित था? वो भी सर कोर्ट से रिलेटेड था। वो भी कोर्ट से और रिलेटेड। सर उसमें वो आई थी, डेट्स वगैरह डालनी थी, सिर्फ डेट का ही आया था उसमें। तो आप हिंदी में लोग ऐसा कुछ शिफ्ट भी बटन नहीं की था। ज़्यादा प्रैक्टिस करके जाइए, ताकि आप लोगों को शिफ्ट के कारण आपकी स्पीड थोड़ी सी डाउन हो सकती है। हर वर्ड का पहला अक्षर शिफ्ट दबाकर प्रैक्टिस कीजिए ताकि आप लोगों को दिक्कत नहीं आए। इतना सर इतना ज़्यादा भी नहीं था शिफ्ट वाले वर्ड्स, लेकिन वो स्पेलिंग थोड़ी लंबी लंबी थी। ठीक है, और हिंदी में तो ऐसा कुछ भी नहीं आया था कि डिजिट वगैरह यूज में लेने। एक ही बार आई है ना? तो क्या मैम वहाँ पे आपको टेक्निकल कुछ इश्यूज लैब में सुनने को मिला था? सर मेरे सिर्फ फाइन में आया था और कोई इशू नहीं आया, उन्होंने सॉल्व कर दिया था, तो ऐसा कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर इशू भी आ जाता है तो ठीक है, वो सॉल्व। तो आप कुछ आगे वाली शिफ्ट में जो कैंडिडेट बैठने वाले हैं उनके लिए कुछ
हेल्प के लिए कुछ बोलना चाहेंगे कि किन बातों को ध्यान रखें वो? सर यही कि वो जो मैंने बताया था पेज कलर आप बाद में करें हाँ। तो उससे ज़्यादा इजी रहेगा। पेज कलर बाद में करना इसलिए ज़रूरी कि अगर आप बाद में करते हैं तो आप लोगों को पैराग्राफ ढंग से दिखाई देता है। अगर आप कलर कर देंगे तो आपको पता नहीं लगेगा कि पहले पैराग्राफ कहाँ खत्म हो, यानी कंफर्टेबल नहीं होते हम कलर लगाने के बाद में पैराग्राफ को देखने में। कुछ और में क्योंकि सर कलर करने पे जैसे अपन सोनी पे करते हैं तो वो अपना मैटर भी दिखता नहीं है उसमें, लेकिन सर यहाँ मैटर तो वाइट रह गया, कलर हो गया ऑरेंज, तो सर थोड़ा सा इशू क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, तो मतलब पेज कलर वाली जो कमांड है वो लास्ट में करें। लास्ट में करें हाँ। ठीक है, कुछ और कहना चाहें? सर बस डरने की ज़रूरत नहीं है, अच्छा आया था, बिल्कुल कॉन्फिडेंट रह के करें, ऐसा कुछ डरने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, धन्यवाद, धन्यवाद आप सभी का। और उसके बाद आपको इतना ही कहूँगा कि आगे के जो वीडियोस हैं, जो टेक्निकल इश्यूज देखिए आते रहते हैं, आप खुद सोच के देखिए कि भी इतनी बड़ी लैब है, किसी ना किसी के साथ इश्यूज, जेन्युइन इश्यूज भी हो सकते हैं और किसी के साथ में जेन्युइन इश्यूज नहीं भी हो सकते, तो हम उसके बारे में कुछ कह नहीं सकते। बस इतना ही कहेंगे कि आप लोगों को जो डेमो टेस्ट आप लोगों को मिले वहाँ पे आप लोग अपना पेरिफेरल डिवाइस जो भी है उचित तरीके से चेक कर लें ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो। जय हिंद, जय भारत, शुक्रिया।